गुड मॉर्निंग दोस्तों। सुबह सुबह उठ के भाई अपने प्रिंसेस को दर्शन करके देखे क्या कर रही है भाई। सब अभी उठी थी जस्ट, और हमारे पापा कुछ कर रहे थे भाई पीछे, देख लीजिए। ये हमारे पीछे यार गोरा सामने बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं पता नहीं, वो काट रहे थे भाई क्योंकि बहुत बड़ी हो गई थी, काट रहे थे। फिर हम चले गए भाई अपनी गाड़ी सर्विस करवाने के लिए, सर्विस मतलब वॉशिंग करवाने के लिए, क्योंकि बहुत ख़राब हो गई थी। और हमारे साथ भी प्रिंसेस भी आई थी, देखिए कैसे कर रहे हैं प्रिंसेस, और प्रिंसेस भी देख रही थी ये कैसे गाड़ी वॉश करते हैं, देखिए। फिर हम आ गए भाई घर पे भी आ गए भाई। प्रिंसेस ने आम भी ले दिलाया भाई, आम खाया भाई प्रिंसेस ने भी। फिर घर पे आके भाई हम चले गए फिर से परी को लेके पार्क में, पर इचके चिल्लाने चिल्ला गए। फिर वीडियो को एंड इधर ही करते हैं।